الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد محترم حاضرین کرام آج انشاءاللہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے کا اگلا پروگرام سنیں گے اور آج کا ہمارا جو موضوع ہے جو قصہ ہم نے سننا ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے چند اہم قصے ہیں جو کہ ابراہیم علیہ السلام کے فرزند ہیں تو ہوا یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن پاک میں ہمیں بتاتا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے علاقے سے ہجرت کی اور انہیں اپنا وطن چھوڑنا پڑا تو انہوں نے پروردگار کے حضور التجا کی رب حبلی من الصالحین اے میرے رب مجھے صالح اولاد عطا فرما تو علماء نے لکھا ہے کہ صرف اولاد کی دعا نہیں کی ٹھیک ہے یا صرف نرینہ اولاد کی آج کل لوگ کہتے ہیں جی نرینہ اولاد ہو یعنی کافی عرصے سے ہندو پاک میں کہ جی بیٹا چاہیے تو انہوں نے کہا مجھے صالح اولاد چاہیے یعنی اولاد ہو اور غیر صالح نہ ہو صالح ہو نیک ہو اللہ کی فرما بردار ہو کیونکہ صالحین میں سے ہونا یہ بہت اہم معاملہ ہے اور یہ ہم پچھلی دفعہ غالباً یہ دعائیں مختلف پیغمبروں کی نقل کر چکے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام ان کی دعائیں ہم نقل کر چکے ہیں کہ جنہوں نے صالحین میں سے ہونے کی اللہ سے دعا مانگی تو اور آپ کو معلوم ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے جو ان کا جو ایک بیٹا تھا اس کے بارے میں اللہ پاک فرماتے ہیں انہ عمل غیر صالح کہ اس کا جو عمل تھا وہ غیر صالح تھا یا وہ خود ہی غیر وہ ایک خود ایک غیر صالح عمل تھا دونوں معنی مناسب سکتے ہیں تو غیر صالح اولاد انسان کے لیے فائدے کے بجائے نقصان کا باعث ہے بعض اوقات جہنم کی طرف لے جاتی ہے بعض اوقات بہت دنیا اور آخرت کے نقصان کا باعث بنتی ہے تو اولاد ہو اور صالح ہو یہ دونوں باتیں ضروری ہیں ٹھیک ہے اولاد ہو تو صالح اچھے اللہ کا فرما بردار ہو جو بھی آپ کی بیٹا یا بیٹی جو بھی ہے یہ اہم ترین بات ہے تو انہوں نے دعا یہی مانگی کہ اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما تو اللہ پاک نے جواب میں فرمایا کہ فبشرناہ بغلام حلیم ہم نے اسے خوشخبری دی ایک بڑے حلم والے لڑکے کی ایک ایسے لڑکے کی جو بڑا حلم والا ہے حلم والا کیا ہے یعنی اس کا ترجمہ عام طور پہ اردو میں بردبار کیا جاتا ہے ٹھیک ترجمہ ہے لیکن حلم میں مفسرین نے لکھا ہے کہ حلم میں صبر حسن خلق یعنی اچھے اخلاق حوصلے کی وسعت یعنی حوصلے والا بندہ ہو آسانی سے گھبرا نہ جائے مشکل معاملے میں بھی گھبرائے نہیں اپنے حواس قائم رکھے اور زیادتی کرنے والے سے درگزر شامل ہے یعنی دوسرا آپ کے ساتھ زیادتی کرے تو پھر بھی آپ آگے سے درگزر کریں مشتعل نہ ہو جائیں اس سے بدلے لینے کی نہ سوچنے لگ جائیں بلکہ درگزر کریں معافی کا معاملہ کریں یہ ساری باتیں حلم میں شامل ہیں مفسرین کرام نے یہ بات لکھی ہے اور روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہوا کہ آج ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی اور کل جناب وہ بیٹا پیدا ہو گیا ایسا نہیں ہوا بلکہ اس کی قبولیت ظاہر ہوتے ہوتے بہت ٹائم لگ گیا جب دعا کی تھی تو غالباً اس وقت جوان تھے ابراہیم علیہ السلام ظاہر ہے اور جب قبول ہوئی تو بہت ٹائم ہو گیا بہت عرصہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہی نہ ہوئی اور حتیٰ کہ آپ کی عمر کوئی 85 سال کے قریب ہو گئی ٹھیک ہے 85 سال کے لگ بھگ عمر ہو گئی یہ بائبل کا بیان ہے اور آگے حقیقت اللہ جانتا ہے اور ہم یہ پہلے سن چکے ہیں کہ اسرائیلیات میں سے ہم وہ روایات قبول کر سکتے ہیں جو کہ ہمارے دین کے کسی اصول کے خلاف نہ ہو ٹھیک ہے اس میں وہ قبول کی جا سکتی ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے بائبل سے یعنی جس جو اولڈ ٹیسٹمنٹ عہد نامہ قدیم اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی عمر کوئی 85 سال کے لگ بھگ ہو گئی اور آپ کے کوئی اولاد نہ ہوئی اور اس سے کچھ عرصہ پہلے واللہ عالم کتنا عرصہ پہلے ابراہیم علیہ السلام جب مصر تشریف لے گئے تو وہاں مصر کے بادشاہ نے سیدہ سارہ علیہ السلام کو تحفے میں
एक लौंडी अता फरमाई, और वो लौंडी थी सैयदा हाजरा अलैहि सलाम, जिनको उर्दू में हाजरा अलैहि सलाम कहते हैं, उनका सलाम हाजर है। तो सैयदा हाजर अलैहि सलाम जो थी वो उनको तोहफे में बहसियत लौंडी की अता हुई। और ये भी कहा जाता है कि ये मिस्र के पिछले शाही ख़ानदान की शहज़ादी थी, लेकिन अगले ख़ानदान ने उन्हें लौंडी बना लिया था, ये भी समझा जाता है वल्लाह आलम। और बाज़ लोगों का ख्याल है कि ये बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि वो नूबी थी, यानी नूबा के इलाके से, जो जनूबी मिस्र का इलाका है वो नूबा कहलाता है, जनूबी मिस्र और शुमाली सूडान वो नूबा कहलाता है, तो वो उस इलाके की रहने वाली थी वल्लाह आलम। उसकी दलील क्या है वो मैं आगे अर्ज़ कर दूंगा, आएगा अभी इंशाल्लाह। तो वो बहरहाल वो बड़ी मुअज़्ज़ज़ खातून थी, उनको और नौजवान थी, तो वो उन्होंने मिस्र के बादशाह ने सैयदा सारा अलैहिस्सलाम को बहसियत लौंडी के गिफ्ट कर दी, और भी माल अमवाल भी दिए बहुत से, और मवेशी वगैरह भी दिए। बहरहाल ये सारा कुछ जब हो गया तो अब औलाद तो कोई ना हुई, तो बिलाखर कहते हैं बाइबल में ही है कि सैयदा सारा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा कि अब आपके यहाँ कोई औलाद तो है नहीं, तो आप ऐसा करें कि मेरी ये लौंडी मुझसे ले लें, इससे शादी कर लें, और अल्लाह करे इससे औलाद हो जाए, मेरा भी घर आबाद हो जाएगा, मैं भी, मेरे हमारे पास कोई बच्चा ही नहीं है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो है वो सैयदा सारा अलैहिस्सलाम के कहने पर सैयदा हाजर से निकाह कर लिया, और 86 साल की उम्र में उनके यहाँ बेटा पैदा हो गया। और रवायत में ये भी आता है कि एक फरिश्ता, ये बाइबल में ही है कि फरिश्ता आया हज़रत हाजर के पास और कहा कि तेरे यहाँ जब बेटा पैदा हो तो उसका नाम इस्माइल रखना, ठीक है। और बाज़ लोगों का कहना है कि इस्माइल से मुराद है समाइल, यानी अल्लाह ने दुआ सुनी, एल जो है वो इबरानी ज़बान में या जो भी उनकी ओरिजिनल ज़बान थी उसमें अल्लाह का नाम समझा जाता है वल्लाह आलम। ये सारी रवायात हैं, सही हदीस में से इसमें से कुछ चीज़ साबित नहीं है। बहरहाल तो वो बच्चा पैदा हो गया, अब जब बच्चा पैदा हो गया तो बच्चा बहुत अच्छा भी लगता था, ज़ाहिर है इतनी मुद्दतों की दुआओं के बाद, आरज़ुओं और जिसके बाद पहला बच्चा पैदा हुआ, बहुत ज़्यादा वो पसंदीदा और लाडला हो गया। तो अल्लाह सुबहाना व ताला का हुक्म आया कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को, अपने इस छोटे से शीरख्वार बच्चे को, अभी दूध पीता बच्चा है छोटा सा, इसको और इसकी माँ हाजर अलैहिस्सलाम को फलां जगह छोड़ाओ, फलां वादी में छोड़ाओ, अल्लाह ताला का हुक्म आ गया। अगेन बाइबल में आता है कि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को हसद हो गया और वो बहुत गज़बनाक हुई, और उन्होंने कहा कि इसको कहीं दूर छोड़ाओ, ठीक है। तो लेकिन अहादीस से मालूम होता है कि ये, और हमारी रवायत से कि ये अल्लाह ताला का हुक्म था, वो उसकी भी दलील आगे आ रही है। तो हमारा कुरान और हदीस में ऐसी बात कोई नहीं आई, सही हदीस मुस्तनद हदीस में और कुरान में ये बात नहीं आई कि सारा अलैहिस्सलाम के हसद की वजह से ऐसा हुआ, क्यों जी कहीं आई तो नहीं है, किसी को नहीं मालूम। बहरहाल अच्छा ठीक है, देख लेंगे। तो क्या हसद किया उन्होंने सारा अलैहिस्सलाम पे हसद की? बहरहाल खैर, तो वो उनको इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन दोनों को लेकर चल पड़े, और शाम से, अब समझे शाम के इलाके में रह रहे हैं, वहाँ से वो चल पड़े और जहाँ आज ये वादी फारान कहलाती है, ये जो मक्का मुकरमा की वादी है, और इसके एक पहाड़ को कोहे फारान भी कहते हैं, तो इस वादी तक वो ले आए। यानी कितना लंबा चल के आए होंगे, गालिबा तकरीबन एक महीने की वो होगी, कितनी होगी है ना, अगर पैदल आए, और अगर जानवर पे भी आए तो कोई 15-20-25 दिन तो लगे ही होंगे। बहरहाल तो वहाँ से वो चलते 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 इस मक्का मुकरमा की वादी में, आज जहाँ बैतुल्ला शरीफ है बिल्कुल उसके पास वहाँ पहुँच गए, और वहाँ उस ज़माने में आज से 4,000-4,500 साल पहले कोई आबादी नहीं थी, निरा ही सहरा था और पहाड़ थे, पहाड़ और सहरा और उसके अलावा कुछ नहीं। बाज़ रवायतों में आता है कि एक दरख्त था वल्लो आलम, कोई झाड़ी होगी या कैसा होगा वल्लो आलम, वो भी कोई मुस्तरद नहीं है, और एक छोटा सा एक टीला सा था, थोड़ा सा ऊंचा उभरा हुआ एक मकान था वहाँ पे, और उसके अलावा बिल्कुल बेआब हो गया, सुनसान बेआबान वो जगह थी। वहाँ पहुँच कर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन दोनों को बिठा दिया और उनके पास एक थैला खजूर का रख दिया और एक मुश्कीज़ा पानी का दे दिया, छागली थी थोड़ी सी, उसमें थोड़ा सा पानी था,
और उसके बाद कुछ गुफ्तगू फरमाए बगैर वापस हो गए। अब हाजिर अलैहिस्सलाम को तो वो हैरान रह गए कि यहाँ मुझे छोड़ना था, उनको तो बस रास्ते में कुछ बताया नहीं था, और वह बहुत परेशान हुई और हैरान हुई और कहीं कि शी कुड नॉट बिलीव, वो कहते हैं कि उनको यकीन ना आए कि मुझे यहाँ छोड़ दिया। तो उन्होंने कहा ये आप हमें किस जगह छोड़ के जा रहे हैं इब्राहिम, आप और कहाँ जा रहे हैं, और हमें इस बयाबान में छोड़ रहे हैं, यहाँ ना कोई इंसान है, ना कोई ज़िंदगी की आसार हैं, ना कोई ऐसी चीज़ है कि जिससे जिस पर आदमी ज़िंदा रह सके, पानी नहीं है, खाने को निरासहरा है, कुछ भी नहीं है, और ऊपर से खौफ होगा कि कोई जंगली जानवर होंगे, कोई सहराई जानवर होंगे, या कोई कीड़ा मकोड़ा होगा, या खुदा कोई सांप बिच्छू होंगे। तो अब बड़ी शदीद परेशान हुई। तो अब कुरान पाक कहता है इसको वादिन गैर इज़ी ज़रअ, ये कहता है ना कि भाई वो ऐसी वादी है जिसमें बिल्कुल कुछ नहीं उगता, तो जिस पर कुछ भी काश्त नहीं होता। तो ऐसी जगह वो छोड़ गए उस वक्त, चारों तरफ यानी दिनों के सफ़र तक, हफ्तों के सफ़र तक कोई आबादी चारों तरफ नहीं थी, ठीक है, बिल्कुल सहरा के दरमियान में। अच्छा खैर, अब वो बेचारी बार बार इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कहते हैं, उन्होंने कमीज पकड़ लिया और कहा आप कहाँ छोड़ के जा रहे हैं, और बार उनके कपड़े उन्होंने वो छुड़ाएं और चलते जाएँ और जवाब न दें। और उलमा का ख्याल है कि जवाब इसलिए नहीं दे रहे थे कि हुक्म था इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि फ़लाँ जगह छोड़ाओ, और ये हुक्म नहीं था कि बता देना या समझा देना। जितना हुक्म था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हुक्म के पाबंद थे, ये तो कहा नहीं था कि भाई बताना और समझाना, या वल्लाह आलम ये तफसील नहीं मिलती, लेकिन ये बाद उलमा का ख्याल है। तो उन्होंने बार बार फरियाद की इब्राहिम अलैहिस्सलाम है कि खामोश हैं, जवाब ही नहीं दे रहे। आखिरकार अचानक सैयदा हाजर को ख्याल आया, उन्होंने कहा अच्छा ये बताएं, ये आपको अल्लाह ने हुक्म दिया है ये करने का? तो उस पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, बस इतनी बात कही कि हाँ। जब ये कहा तो हाजर अलैहिस्सलाम ने उनकी कमीज का दामन छोड़ दिया और फरमाया फिर अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा। देखें उस अल्लाह की बंदी का जो ईमान था, ये कहकर वापस जिस जगह छोड़ा था वहाँ आके बैठ गई। और उस औरत का आप ईमान देखें कि उसको था, पता था भाई अल्लाह का हुक्म है तो पर इसमें हमारी खैर होगी, अल्लाह का हुक्म है तो इसमें हमारे लिए बेहतरी है, ठीक है। अभी कोई गारंटी नहीं है उनको कि मैं बचूंगी या मेरा क्या होगा, हो सकता है कि अल्लाह का हुक्म ये हो कि यहाँ ही रहें और यहाँ इनको कोई दरिंदा चीड़ फाड़ के खा जाए या कोई सांप बिच्छू डस जाए, ठीक है। तो अगर ये भी हो जाता तो यकीन करें कि वो हाजर अलैहिस्सलाम और उनके बेटे के लिए हलाकत ना होती, वो भी फ़ायदा ही होता, ये याद रखें, क्योंकि अल्लाह के हुक्म पे उनको शहादत नसीब हो जाती। अल्लाह के हुक्म से उन्होंने एक काम किया है, उस काम में उनको मौत आ गई तो हार गई कि जीत गई, कामयाब हो गई, ठीक है। अभी उनको कोई इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और कोई गारंटी नहीं दी गई तुम्हें अभी ये होगा और वो होगा, तुम्हें ये फ़ायदे होंगे, वो तो गारंटी है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुद भी ना दी गई, उस वक्त दी गई हो, ठीक है। अब ये उस अल्लाह की बंदी का ईमान है, उसने को अगर अल्लाह का हुक्म है तो फिर कोई मसला नहीं और इंशाअल्लाह अल्लाह में ज़ाया नहीं करेगा। उनको ये यकीन था कि अल्लाह पाक जो है, जब अब मामला अल्लाह के हाथ में चला गया, ये जो ये मोमिन का मामला है, याद रखें हदीस में आता है, इसका मफहूम ये है कि ये मामला सिर्फ मोमिन को नसीब है कि अगर अच्छे हालात हों तो वो शुक्र करता है और उसको अल्लाह की तरफ से अजर मिलता है, और अगर मुश्किल पड़ जाए उस पर तो वो सब्र करता है और उसको अल्लाह की तरफ से अजर मिलता है, दोनों सूरतों में उसका अजर ज़ाया नहीं होता। ये मामला सिर्फ सच्चे मोमिन के साथ ही होता है। हमारा ये मामला है कि हम अल्लाह की राह में दुनिया का नुकसान गवारा नहीं करते, रिस्क फ्री रहना चाहते हैं, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते, हम चाहते हैं रिस्क ना हो, खतरा ना मोल लेना पड़े, कोई नुकसान ना हो जाए, ठीक है। ये हमारा दीन और उनके दीन में थोड़ा सा फ़र्क है, उनके दीन में और हमारे मैं अब किसी का नाम लेके या किसी खास की तरफ इशारा भी नहीं कर रहा हूँ, एक आम जो हमारे मामले हैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो हमें यही कॉन्सेप्ट है कि दीन के रास्ते में नुकसान ना आए, नुकसान आए तो हम फौरन उतने हिस्से दीन से भाग जाते हैं या परेशान हो जाते हैं, जजा फजा करने लग जाते हैं। खैर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए और हाजर अलैहिस्सलाम अपने बेटे के साथ अकेले रह गए। अच्छा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले तो गए, वो भी बाप थे, ठीक है, शौहर थे, बाप थे, और बीवी को छोड़ कर जा रहे हैं ऐसी जगह पर, तो परेशान भी थे, फिक्रमंद थे। तो रवायत में आता है कि वहाँ से वो जब वादी क्रॉस की और ऐसी जगह पहुंच गए जहां से अब बीवी बच्चे उनको नहीं देख सकते, बीवी और बच्चा उनको नहीं देख सकते थे और वो अपनी बीवी और बच्चे को नहीं देख सकते थे, जब नज़रों से ओझल हो गए एक दूसरे की, तो वहां वो रुक गए।
ठीक है, और रुक कर अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ के लिए हाथ उठाए और अल्लाह से अर्ज किया, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रईन, ऐ मेरे रब मैंने आबाद किया है, बसा दिया है अपने औलाद को एक ऐसी वादी में कि जिसमें कुछ भी नहीं उगता, ठीक है, यानी खालिसतन मुराद ये है, खालिसतन तेरे भरोसे पर जाके मैंने उनको उधर रख दिया है, इंद बैतिकल मुहर्रम। तो इससे मालूम होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आइडिया था कि यहाँ पर अल्लाह का एक मोहतरम बैत है या होगा या था, तीनों बातें हो सकती हैं, उलमा ने इस पर कलाम किया है, तीनों चीज़ें मुराद हो सकती हैं। इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमुस्सलाह, ए हमारे रब ताकि ये नमाज कायम करे। क्यों सबसे पहले किस वजह से क्यों किया, बीवी और बच्चे को क्यों छोड़ा, सबसे अहम तरीन काम वो क्या करें, वहाँ पर नमाज कायम करें, ठीक है, वहाँ पर वो आबाद हों, उनके साथ और इंसान आबाद हों और वो उनमें नमाज कायम करें। देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की फर्स्ट टॉप मोस्ट प्रायोरिटी, अहम तरीन तरजीह क्या है, अल्लाह ताला और अल्लाह के हुजूर अल्लाह से ताल्लुक और अल्लाह के लिए नमाज अदा करना है। बाज़ उलमा ने यह कहा है कि ये जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो दुआ है इसका तकाबुल आप दज्जाल की हदीस से करें, ठीक है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि दज्जाल आएगा और उसका जब वो आएगा तो पहला दिन एक साल का होगा और दूसरा दिन एक हफ्ते का होगा, एक महीने का होगा और तीसरा दिन एक हफ्ते का होगा, है ना। तो सहाबा ने उस वक्त जो सबसे पहले अहम तरीन सवाल किया वो ये किया कि या रसूलुल्लाह उस दिन में 5 नमाजें पढ़ेंगे या अंदाज़ा करके पढ़नी होंगी। सहाबा ने पहला सवाल किस बारे में किया, नमाज के बारे में, वो भी अल्लाह के रसूल के ट्रेंड थे सहाबा, तो उनकी भी प्रायोरिटीज़ उनकी तरजीहात वाजे थी, नमाज उनके लिए ज़िंदगी की सबसे पहले तरजीह थी। दज्जाल भी आ गया, इतनी मुसीबतें आ रही हैं और दज्जाल जैसा खौफनाक फितना रूनुमा हुआ है और सहाबा सवाल क्या कर रहे हैं, यानी पूछ रहे या रसूल अल्लाह हम रिस्क कहाँ स्टोर करेंगे और हमारे अपनी और जो है कैसे उसको जो है किन किन हथियारों से दज्जाल का मुकाबला करेंगे, बल्कि क्या कह रहे हैं, नमाज, ठीक है। तो हम किसी का मुकाबला नहीं कर सकते, हम तो अपने नफ्स के शैतान का मुकाबला नहीं कर सकते जब तक अल्लाह सुबहानहु व तआला हमारे मदद न फरमाए, और अल्लाह की मदद के लिए सबसे पहली क्या अहम तरीन क्या चीज़ है, ईमान के बाद अस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, ठीक है, सब्र के साथ और नमाज के साथ। तो ये बिल्कुल वही मामला है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी वही दुआ की, ऐ मेरे रब ताकि ये नमाज कायम करे। फजअल अफ़इदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम, तो तू लोगों के दिलों को इनकी तरफ माइल कर दे, तहवी इलैहिम से मुराद है लोग इनकी तरफ झुक पड़े, लोग इनकी तरफ आए, इनसे मोहब्बत करें। वरज़ुक़हुम मिनत थमराति लअल्लहुम यशकुरून, और इनको फलों का रिज़्क़ अता फरमा, किस जगह फलों का रिज़्क़ अता फरमा, जहाँ घास की पत्ती भी नहीं है, एक ठीक है, दरख्त और फसलें और ये चीज़ बात की बात है ना। आज उस दुआ का असर यह है कि मक्का मुकरमा में सारा साल हर किस्म का फल मिलता है, हर मौसम का फल हर मौसम में मिलता है, ठीक है, अपने मौसम के अलावा भी मिलता है, ठीक है, अल्लाह सुबहान तआला ने इतनी बरकत दी उसमें। ये सूरह इब्राहिम में दुआ आई है, लअल्लहुम यशकुरून, ताकि वो शुक्र गुजार बनकर रहे, ये बहुत अहम चीज़ है, हर हाल में हमें अल्लाह का शुक्र करना चाहिए, और यह सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम इसकी बहुत बड़ी मिसाल है। देखिए इतना बड़ा उनके साथ मामला हुआ है, ठीक है, आज की कोई औरत होती, ठीक है, वो कहती कि हजरत ये कौन सा दीन है, ये कहाँ की दीनदारी है मियाँ, ठीक है, ये कहाँ में छोड़ के जा रहे हो, बीवी का ख्याल करना भी बड़ा अहम फ़र्ज़ है, तुमने ये इस वादी में किधर छोड़ के जा रहे हो, मैं नहीं मानती ऐसी दीनदारी को, ठीक है, इस किस्म की बातें करती हैं औरतें, आज अगर कोई शौहर ऐसा करता है उसकी जान खा जाती, ठीक है। तो वो अल्लाह की बंदी ऐसी शुक्रगुजार बंदी है, अल्लाह के ऐसी उसके दिल में अल्लाह की कदर है कि ठीक है अल्लाह का हुक्म है तो बस फिर कोई मसला नहीं, ठीक है। तो यह खवातीन के लिए नहीं है, मर्दों के लिए भी है, हम सब ऐसे ही हैं, तो अल्लाह पाक हमें इनके उस्सवे पर चलने की तौफीक अता फरमाए। बहरहाल अब पीछे सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम पानी पी रही हैं, कभी थोड़ा सा खजूर खा रही हैं, परेशान हैं, वो बच्चे को भी दूध भी पिला रही हैं, पानी पिला रही हैं, करते करते कुछ टाइम गुजरा, पता नहीं एक दिन गुजरा या कुछ घंटे गुजरे वल्लाह आलम, या एक दो दिन गुजरे वल्लाह आलम, जब टाइम गुजरा और वो पानी ख़त्म हो गया, अब पानी ख़त्म हो गया और हाजिर अलैहिस्सलाम का प्यास से बुरा हाल हो गया, अब हलक में कांटे पड़ गए, बुरा हाल, जबान खुश्क, बच्चे को दूध पिलाना चाह रही है तो दूध भी नहीं उतर रहा, अब बच्चा भी प्यासा है, अब पानी के बगैर तो आदमी ज़्यादा देर रह नहीं सकता, अब बड़ी परेशान हुई, अब
اسماعیل علیہ السلام تو بالکل شیرخوار بیبی تھے, انفینٹ تھے, چھوٹے سے بچے تھے, تو وہ رونے لگے. اور لکھا ہے روایات میں آتا ہے کہ وہ ایڑیاں رگڑنے لگے, جیسے بچہ ہوتا ہے نا بالکل اب پیاس کے مارے وہ لیٹا ہوا ہے, اور اتنے چھوٹے بچے تھے غالباً بھاگنے دوڑنے کے قابل بھی نہیں تھے, یعنی جو ٹاڈلر بھی نہیں تھے, بالکل بیبی تھے, تو بیچارے لیٹے ہوئے تھے اور ایڑیاں رگڑ رہے تھے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ ایسے ہو گئے تھے گویا بس پیاس سے ان کی موت واقع ہونے والی ہے, ٹھیک ہے, اور رو رہے ہیں اور شاید رونا بھی کمزور پڑ گیا اور بہت برا حال ہو گیا. اب وہ بیچاری گھبرائیں کیا کروں, اور اپنے خود بھی پیاس لگی ہوئی ہے اور بچے کی اس خود سے زیادہ بچے کی پریشانی, ظاہر ہے ماں کو اپنے سے بہت زیادہ بچے کی پریشانی ہوتی. تو وہ بار بار بچے کو دیکھیں, پھر جب ایسی حالت غیر ہو گئی تو ان سے دیکھا نہ گیا, بے قراری کے عالم میں اٹھی بیچاری. قریب ہی ایک پہاڑی تھی, سب سے قریب ایک پہاڑی تھی, ٹھیک ہے, اور دوڑتی ہوئی اس پہاڑی پر جا کے چڑھ گئی کہ شاید کوئی ادھر کوئی قافلہ آ رہا ہو انسانوں کا, یا کوئی پرندہ نظر آ جائے جو پانی پہ آتا ہو, کچھ نظر آئے, کوئی نخلستان دور سے دور دیکھوں, بیچاری شاید پہلے مس ہو گیا ہو ہم سے, دیکھتی رہی کچھ نظر نہیں آیا. پھر دیکھا سامنے ایک اور کچھ تقریباً 300 گز کے قریب دوسری طرف ایک پہاڑی اور ہے, ٹھیک ہے, اس طرح کتنا فاصلہ ہے 300 گز تو تقریباً. تو اب پھر نیچے اتری, پہاڑی سے نیچے اتری تو وہ وادی سی بن جاتی ہے. اب وہ پہاڑی پہ جب تک کھڑی تھی تو اسماعیل نظر بھی آ رہے تھے, اب جب وادی میں اتری تو اسماعیل نظر نہ, اس کا ایک حصہ ایسا تھا کہ اسماعیل نظر بھی نہیں آتے تھے, اس دونوں پہاڑوں کے درمیان, دونوں پہاڑیوں کے درمیان ایک حصہ ایسا تھا. اس حصے میں بیچاری تیز دوڑ کے گئیں, بھائی اسماعیل نظر سے اوجھل نہ ہو جائے, یہ بھی ڈر تھا اس کو کوئی سانپ نہ کاٹ جائے, کوئی کیڑا مکوڑا, کچھ خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, کہاں بیابان جنگل ہے. بھاگتی بھاگتی دوسرے پہاڑی پہ چڑھ گئی, تو اس پہلی پہاڑی کا نام کیا ہے, صفا, سب جانتے ہیں, اور جو دوسری پہاڑی جس پہ جا کے چڑھی تو اس کا نام ہے مروا. وہاں پہ بھی دیکھتے رہے, چاروں طرف نظریں دوڑائیں, بیچاری ہاتھ رکھیں اپنے ماتھے پر اور دور تک دیکھیں, کچھ نظر نہ آئے. پھر سوچا کہ شاید اب قریب ترین, جسے کہتے ہیں ہم آرمی کے زبان میں وینٹیج پوائنٹ, یعنی اونچا مقام جہاں سے آپ دور دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بیچاری پھر وہاں سے واپس بھاگیں کہ شاید اس طرف ہی سے کچھ نظر آئے. اس طرح بھاگتے بھاگتے اور پھر واپس آئیں, پھر وہاں سے واپس صفا مروا گئی. دو اونچے مقام تھے قریب میں, جو قریب ترین جو تھے, اتنا دور بھی نہیں جانا چاہتی تھی کہ بچہ بالکل نگاہوں سے اور کانوں سے اوجھل ہی ہو جائے, اب اس کو پتہ بھی نہ چلے, اب ظاہر ہے ماں تھی. اس طرح انہوں نے 7 دفعہ دونوں پہاڑوں کے درمیان وہ بیچاری اکیلی ماں بھاگ رہی ہے, بے قرار اور پریشان ہے. اچھا, علماء نے کہا ہے یہ کہ اگر سیدہ حاجر علیہ السلام کو یہ معلوم ہو جاتا کہ اس کے بعد ہونے والا کیا ہے, تو جو بھاگ رہی ہوتی نا تو ان کے چہرے پہ اتنی بڑی ایک مسکراہٹ ہوتی, لیکن ہے نا, ان کو اگر پتہ چل جاتا کہ یہاں قیامت تک میری یہ سنت بننے والی ہے اور مجھے اس کا اجر قیامت تک ملتا رہے گا, جب کوئی بھی شخص حج کرے گا اور عمرہ کرے گا تو اس کا اجر مجھے ملے گا, اور میرا نام رہتی دنیا تک رہے گا, اور پتہ نہیں کیا کہ مجھے اللہ کے انعامات اور اکرامات حاصل ہونے والے ہیں, تو وہ کتنے ساتھ ہنس بھی رہی ہوتی ہے نا, لیکن اس وقت تو ایک ہیبت اور ہال ان پہ تاری تھا, موت کا خوف تھا کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, ٹھیک ہے, مگر اس موت کے خوف سے اور ہال سے زیادہ وہ اللہ کی بدلی اللہ سے ڈرتی تھی. اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ نکال دیتا ہے, ٹھیک ہے, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتا. تو وہ اللہ کی جو بندی تھی وہ اللہ سے ڈرنے والی تھی, اللہ پاک ہمیں بھی ویسا تقوی نصیب فرمائے, ٹھیک ہے. اکثر لوگ یتق اللہ کے مرحلے میں فیل ہو جاتے ہیں, مسئلہ یہ ہے اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں, تھوڑی سی مشکل پڑتی ہے دین کے رستے میں تو اللہ کا ڈر چھوڑ کر دنیا کا ڈر جو ہے نا وہ اس کو اختیار کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, دین کو اور تقوی کو چھوڑ دیتے ہیں اور اللہ کے کو چھوڑ دیتے ہیں, اور دنیا داری اور دنیا پرستی کو بلکہ کہنا چاہیے, اور دنیا میں ناک کٹنا یا دنیا کا نقصان ہو جانا اس کو بڑا سمجھ لیتے ہیں اور اللہ سے نہیں ڈرتے اور استقامت نہیں دکھاتے. اسی لیے اللہ فرماتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پہ ڈٹ گئے, ڈٹنا پڑتا ہے, ڈٹے بغیر نہیں ملتا, ٹھیک ہے. وہ اللہ کی بندی نے سیدہ حاجر علیہ الصلوۃ والسلام, انہوں نے کوئی شکوہ شکایت نہیں کی کہ اللہ جی آپ نے ہمیں کہاں پھینک دیا ادھر, اور میں اس لیے میں اتنی اچھی ہوں اور میں مجھے آپ جو ہے وہ صحرا میں بھوکا پیسا مرنے چھوڑوا دیا, اور پتہ نہیں کیا, کہ کوئی بھی اتنی شکایتیں کی جا سکتی ہیں, کچھ نہیں کہا, وہ بیچاری صرف بھاگتی رہی ڈھونڈتی رہی.
कहते हैं सातवीं दफा जब सातवां चक्कर था, सातवीं टाइम वो मरवा पे पहुंची, तो मरवा पहाड़ी पे खड़ी थी तो उनको लगा कोई आवाज आई है। जब आवाज आई तो उन्होंने कहा रुक जाओ, किसको कहा, अपने आप को कहा, अपने आप को रुक जा रुक जा। फिर गौर से आवाज की तरफ कान लगाए और फिर कहा शायद कोई फरियाद रस पहुंच गया है, कोई आ गया है। उनको आवाज आई और वहीं जिस तरफ से जहां बच्चे को छोड़ के गई थी वहीं से आवाज आई थी। अच्छा, फिर देखा उधर मुड़कर देखा तो देखा कि बच्चा जो है वो उस तरह लेटा हुआ है और उसके पास एक फरिश्ता खड़ा है। रवायत में आता है देखा उसके पास एक फरिश्ता खड़ा है और उस फरिश्ते ने जमीन में अपनी एड़ी मारी और बाद रवायत में आता है कि अपना पर मारा बल्लो आलम। और वो फरिश्ता कौन था, बाद रवायत में आता है कि वो फरिश्ता हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम खुद थे, अल्लाह ने उनको भेजा था। जब उन्होंने उस ज़मीन को एड़ी या पर मारा तो उस ज़मीन में से अचानक पानी उबलने लग गया, उस सहरा में अचानक एक पानी उबलने लग गया। हाजरा अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँच गई और अब वो पानी उबले जाए और बहता जाए तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उसको घेरने लगी, उसके इर्द गिर्द रेत को इकट्ठा करके जैसे एक छोटा सा हौज सा बन जाए जिसमें पानी जमा हो जाए। उनको लगता यह है, उनको खदशा ये था कि ऐसा ना हो कि कोई छोटा सा सोर्स ऑफ वाटर हो, ज़ाहिर सहरा है और उस वो पानी आगे रेत में जाके गुम हो जाए तो मुझे तो कुछ भी नहीं मिला, तो कुछ जमा कर लो, कुछ जमा कर लो जाके कुछ दिन तो चले, है ना। एक हौज सा उन्होंने उसके इर्द गिर्द बनाने की कोशिश की, सही था हाजरा अलैहिस्सलाम ने, ठीक है। उनको नहीं पता था कि ये जो चश्मा है, ये जो सोर्स ऑफ वाटर है, ये कितने कितने हज़ारों साल चलने वाला है और कितने करोड़ों लोग इससे पानी पिएंगे, ठीक है, उनको तो नहीं पता था ये। तो वो उसको हौज की सूरत में जमा करने लगी और साथ उसको कहें जम जम रुक जा रुक जा, ठीक है। जम जो है ये इसके माने रुक जाओ, और जो मैं पहले कर रहा था कि आज भी नूबी ज़बान जो है उसमें रुकने के लिए जम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इसलिए बाद लोगों के ख्याल है कि वो नूबी थी, मतलब अल्लाह को पता है, यानी स्टॉप स्टॉप रुक जाओ जम जम उसको कहती थी। और फिर चुल्लू उसमें से भर भर कर अपने मशकीज़े में भी डालने लगे, उस मशकीज़े को भी भर लिया और वो चश्मा था कि उबले जा रहा था। तो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काश वो जमज़म ना कहती या काश वो चुल्लू ना भरती उस तरह, तो जमज़म एक जारी चश्मा बन जाता, ठीक है, यानी एक दरिया की शक्ल होती उसकी, एक बहुत बड़ा चश्मा होता जिससे लोग पीते। अब यह है कि कुआं बन गया है, वो कुएं से निकालना पड़ता है, कोई बात नहीं, ठीक है। और उन्होंने खुद भी पानी पिया और अपने बेटे को भी पानी पिलाया। और उस वक्त कहते हैं कि जिस जगह आज बैतुल्ला है, जहाँ खाना काबा है, वो एक टीला सा था जिसकी ज़मीन सतह ज़मीन से उभरी हुई थी। और पहले कभी जब भी सैलाब आते थे, सैलाब आते वहाँ पर, कभी बारिश हो जाती है कभी सैलाब आते, तो वो उसकी उस टीले से नीचे रहते थे, ठीक है। तो ये हाजरा अलैहिस्सलाम ने अब उन्होंने उनको पानी तो मिल गया और बेटे को भी पिलाया, खैर। अब वो कुछ अरसा, चंद दिन, गालिबन अंदाज़ा किया जाता है कि चंद दिन गुजरे होंगे, आप पानी भी पी रही हैं और खजूर भी है खजूर खाने के लिए। अब उनकी गुजर बसर कुछ ना कुछ एक दो दिन दो चार दिन जितने दिन वो शुरू हो गई। अब वो उधर ही बैठी थी तो उन्हीं दिनों एक कबीला है उसका नाम है जुरहम, क्या नाम है उसका, जुरहम, बनु जुरहम। ये यमनी उल असल एक कबीला है, बनु जुरहम अरब, ये असल अरब है, ओरिजिनल अरब कबीला है और अरबी बोलने वाले हैं। ये खाना बदोश थे, सर्दियों में यमन जाते थे और गर्मियों में सीरिया, ठीक है, सर्दियों में जनूब और सर्दियों में जनूब की तरफ यमन, क्योंकि यमन गर्म इलाका है, और गर्मियों में शाम की तरफ क्योंकि वो ठंडा इलाका है। तो वो खाना बदोश थे, जिनको हमारे पाकिस्तान में कूची भी कहते हैं, कूची कबाइल होते हैं और एक जगह टिकते नहीं है, कुछ दिन रहे एक जगह फिर आगे वहाँ से चल पड़े। तो ये खाना बदोश कबीला था और ये जा रहे थे किस तरफ, वल्लाह आलम किस तरफ जा रहे थे। तो ये वहाँ से इस वादी फारान से कुछ दूर से गुजरते थे, उनका जो रास्ता था वो उससे कुछ दूर से होके गुजरता था। तो जब वो वहाँ से गुजरे तो अचानक उन्होंने चंद परिंदे देखे, एक परिंदा देखा या चंद परिंदे देखे, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि ये परिंदे तो पानी पियाने वाले हैं, इसका मतलब है यहाँ पे कोई पानी है, तो इस रास्ते में तो पहले कभी पानी नहीं, हम तो इस रास्ते पर पता नहीं कितनी नस्लों से जा रहे हैं, तो पहले तो कभी पानी नहीं देखा, चक्कर क्या है।
तो उन्होंने अपने दो स्काउट्स, जिसे कहना चाहिए दो बंदे, दौड़ाए कि मालूम करें कि भाई ये क्या किस्सा है। तो वो आए, उन्होंने देखा कि एक चश्मा है, एक औरत बैठी है और उसका एक शीरखोर बच्चा है और कुछ भी नहीं है, और एक पानी का चश्मा है जो उबल रहा है ज़बरदस्त किस्म का। वो बड़े हैरान हुए, उन्होंने बातचीत की और फिर वापस आए अपना अपने जो कबीले के सरदारों वगैरह को बताया। वो कबीले उन्होंने कहा चलो ज़रा चलते उधर ही, वो सारे कबीले वाले या उनके बड़े बड़े सरदार वो आके उस वादी में आ गए। और जब उन्होंने सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम को देखा तो उन्होंने उनके दिलों पर एक हैबत और रोब तारी हो गया, ठीक है, और उन्होंने बड़े अदब से और एहतराम से उनसे बात की। उनको लगा कि ये एक अकेली औरत बैठी है इस तरह इस माहौल में, तो ये कोई आम मामला नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से कोई ख़ास, ये इनके इनके ऊपर रब का हाथ है, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि क्या आप हमें इजाज़त, अब देखें पूछ रहे हैं कि आप हमें इजाज़त देंगी कि हम भी यहाँ आपके पास आके ठहर जाएं। तो रवायत में आता है कि सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम दिल से चाहती थी कि वो आके ठहर जाए, ज़ाहिर है वो अकेली बैठी है, कितने सब एक अकेले बच्चे के साथ गुजारा करती है, इर्द गिर्द और इंसान होंगे तो एक ज़िंदगी होगी, कबीला होगा, एक जैसे बस्ती बन जाएगी तो उसमें ज़रा ज़िंदगी गुजरना आसान हो जाएगी। तो दिल से तो उनकी ख्वाहिश थी कि वो उनके पास ठहर जाए, लेकिन पहले सबसे पहले हजरत हाजर ने फरमाया कि ठीक है तुम आके ठहर जाओ, लेकिन इस पानी की मलकियत जो है ना वो खालिस्तन मेरी होगी, तुम्हारा इनमें कोई हक नहीं है, मलकियत पानी की मेरी होगी। अब वो कबीले वाले, आप अकेली औरत हैं, ठीक है, वो कबीले वाले तलवार का एक वार करते तो उनको नाउज़ुबिल्लाह शहीद करके तो कब्ज़ा कर लेते, है ना, अगर ज़ाहरी इस्बाब को देखा जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो उसके बारे में उलमा ने दो बातें की हैं, पहली बात तो ये कही है कि उनके दिलों पर अल्लाह ने सैयदा हाजर का रोब और उनकी हैबत और अज़मत दिल में डाल दी, उनको एक ख्वाब भी नहीं आया कि वो ख्याल भी नहीं सोच भी नहीं सके कि हम इसको मार के इस पानी पर कब्ज़ा कर लें, ठीक है। दूसरा ये कि वो कबीले बड़े शरीफ नसब और बड़े नोबल और अच्छे किरदार वाले लोग थे उस कबीले वाले, और वो इस किस्म के नहीं थे कि भाई एक औरत बैठी है तो उसका फ़ायदा उठा के उसको मार डालें या कोई बुरा सलूक करें, ठीक है। तो उन्होंने आगे से कहा जी हाँ ठीक है, जैसे आप कह रहे हैं वैसे होगा, मलकियत आपकी होगी, हम इस्तेमाल कर लिया करेंगे आपकी इजाज़त से। उन्होंने कहा ठीक है। तो इस तरह इंतज़ाम हो गया और हाजर अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुई और वो उनको एक उन्स सा हो गया, उनके लिए भी उनको सहेलियाँ मिल गई उनमें से, और उनकी ज़ाहिर है पूरे एक आबादी हो गई, ठीक है। और बनु जुरहम वाले वहाँ उतरे, और भी जहाँ जहाँ जुरहम के कोई रिश्तेदार कहीं आबाद थे, उन्होंने कहा भी आ जाओ जी, हमें एक ठहरने की जगह मिल गई, ठीक है, अच्छी जगह है और वहाँ पानी बड़ा कसरत से है, वो ज़ाहिर है जमजम था। मैं सोच रहा था कि अगर जो कुफ़ार हैं ये सिर्फ जमजम के मौजज़े को देख लें कि 4000 साल से एक कुआं है जो हर साल करोड़ा करोड़ अफराद उसमें से पानी पीते हैं, ठीक है, और वो कभी कम नहीं होता। दुनिया में कोई और ऐसा कोई कहीं कोई ऐसा कुआं नहीं है, कहीं पानी की ऐसी कोई सोर्स इस तरह ताज़े पानी की नहीं है, ठीक है, और उसका लेवल कभी नीचे नहीं होता, और उसकी सोर्स आज तक कोई दरियाफ़्त नहीं कर सका, जितना मर्जी नीचे चले गए, ठीक है, और उसकी सोर्स भी अजीब व गरीब है, वो खैर अलग एक पूरा किस्सा है। तो ये इतना बड़ा मौजज़ा अल्लाह सुभान व तआला का, बहरहाल तो ये अल्लाह ताला ने ऐसा मौजज़ा दिखाया कि वो उनके वो बच भी गई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी ज़ाया भी नहीं हुई, उन्होंने जो कुछ उनको वहाँ अपनी औलाद को छोड़ा, और वहाँ बनू जुरहम आकर आबाद भी हो गए। और इस्माइल अलैहिस्सलाम अब बड़े होने लगे, बच्चे छोटा बच्चा था, वो पढ़ने पढ़ने लगा उन्हीं के दरमियान, जब उनके दरमियान पढ़ने पढ़ने लगा तो उनकी ज़बान जो है वो अरबी ज़बान हो गई, ठीक है, क्योंकि बनू जुरहम अरबी थे, तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उन्हीं से उनके साथ अरबी सीख ली। अच्छा, अब इससे पहले कि हम इससे अगला वाक़ सुने जो कि क़ुरबानी का वाक़ है, इस किस्से में से हमें चंद बड़े अहम असबाक हासिल होते हैं, बड़े अहम तरीन असबाक हैं जो हमें इस किस्से में से हासिल करने हैं, सम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेसन्स। नंबर वन फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, सबसे पहली बात यह है कि हमारा काम है हर हाल में अल्लाह की फरमाबरदारी करें, जिस हद तक हमसे हो सकता है अपनी पूरी हद तक अल्लाह की फरमाबरदारी में अपनी पूरी मेहनत सर्फ करें। अल्लाह का हुक्म ज़ाहिरन हो सकता है मुश्किल हो, ठीक है, बल्कि अक्सर ये होता है कि ज़ाहिर में दुश्वार भी होता है और उससे नुकसान नज़र आ रहा होता है,
ठीक है, आप एक बेआबाद वादी में एक औरत और बच्चे को छोड़ जाएं, 2-4 दिनों में या चंद हफ्तों में वो मर ही जाएंगे बेचारे, कैसे बचेंगे, है ना। तो लेकिन हकीकत के एतबार से उसमें अनगिनत फायदे और जो है बरकतें होती हैं, ठीक है। जाहिर में होता है दुश्वार और हकीकत में होता है बहुत फायदे और बरकत वाला। फजर की नमाज में उठना जाहिर तो बड़ा दुश्वार है, ठीक है, नींद तोड़ कर, लेकिन जब फजर की नमाज पढ़ी हो तो दिन बिल्कुल और तरह गुजरता है, और जब फजर की नमाज ना पढ़ी हो तो दिन और तरह गुजरता है। ये तो जो पढ़ते हैं उनको पता है, ठीक है, बड़ी अहम बात है ये, ठीक है। और भी जो भी शख्स जो है, अभी अभी ऐसे बहुत किस्से और अम्बिया के, सईद यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा हम पढ़ेंगे, सईद मूसा अलैहिस्सलाम का, सारे ज़ाहिरन लगता है कि भाई ये नुकसान हो गया, मारे गए, अगर अल्लाह का हुक्म मान लिया तो बड़ी बेइज्जती होगी या बड़ा कोई मसला हो जाएगा, ठीक है, लेकिन असल में अल्लाह के हुक्म में फ़ायदा ही होता है, ठीक है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि ऐन मुमकिन है कि तुम्हें एक चीज़ नापसंद हो और अल्लाह के नज़दीक उसी में तुम्हारा फ़ायदा हो, और ऐन मुमकिन है कि तुम्हें एक चीज़ बहुत पसंद हो और अल्लाह के नज़दीक तुम्हारे उसमें नुकसान हो, तो तुम्हारे लिए अच्छी ना हो, नुकसानदेह हो, ठीक है। तो अल्लाह को पता है और तुम्हें नहीं पता, अल्लाह को पता है कि तेरा और मेरा फ़ायदा किस में है, ठीक है, तो हमें नहीं पता, हम नहीं जानते, हम तो इस दीवार के पीछे नहीं देख सकते, हमारी नज़र का ये आलम है कि ये सामने दीवार है, तो अगर इसमें खिड़की ना लगी हो तो मैं उसके पीछे नहीं देख सकता, और खिड़की लगी हो तो चंद फुट और देख लेता हूँ, उससे ज़्यादा तो मेरी विजन नहीं है। और अल्लाह अज़ल से लेके अबद तक देख रहा है, नंबर वन, ठीक है। दूसरा ये मेरी ताकत ये है कि मैं पलक नहीं झपक सकता जब तक कि अल्लाह का ऑर्डर ना हो, पहली मेरी नज़र थी, मेरी और आपकी, तमाम इंसानों की, जो कुछ है ही नहीं, ठीक है, हम जरा एक सेकंड मुस्तकबिल को नहीं जानते कि अगले सेकंड में क्या होगा, ठीक है, हम इस दीवार के पार नहीं जानते। तो अल्लाह सुबहान व तआला अजल से अबद तक एक एक चीज़ जानता है। फिर दूसरी बात यह कि हमारी ताकत में पलक झपकना भी नहीं है अपनी जब तक अल्लाह का इज़्ज़त ना हो, और अल्लाह की ताकत से एक एक चीज़ हो रही है, वो जो कुछ मुस्तकबिल में होना है वो करना भी अल्लाह नहीं है, ये नहीं है कि वो चलो उसको पता है, ना सिर्फ उसको पता है, करना उसने खुद है, जब वो कह रहा है ये काम करो तो उसी ने तो करना है, फ़ायदा नुकसान उसकी तरफ से आना है। तो इसलिए अकल इसी में है कि ज़ाहिरी नुकसान बर्दाश्त कर लो, जो तकलीफ़ आ रही है उसको सह जाओ और अल्लाह की नाफरमानी मत करो, ये है सबसे पहला इसमें से सबक, ठीक है। जैसा कि सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम ने मिसाली इताअत करके दिखा दिया, इसी को तवक्कुल कहते हैं, ये तवक्कुल है। तवक्कुल ये है कि आदमी हर हाल में अल्लाह की फरमाबरदारी करे, जो मुश्किल परेशानी मुसीबत तकलीफ उसमें आए उसको बर्दाश्त करे और शिकवा शिकायत मत करे, कोशिश करे अपनी कोशिश, लेकिन ये मत समझे कि मेरे करने से कुछ होता है, ये समझे कि जो कुछ भी होगा वो किसके करने से होगा, अल्लाह के करने से होगा, ये असली तवक्कुल है, ठीक है। तीसरा पॉइंट ये है कि बेकरारी और परेशानी और खौफ ये ईमान के मनाफी नहीं है, ये तो कुदरती इंसान पे जज्बात आते हैं, जैसे कि सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम पे आए और इधर से उधर भाग रही हैं, उधर से इधर भाग रही हैं, सही कर रही हैं, कोशिश कर रही हैं, भूख प्यास लगी हुई है, मौत का खौफ है, ठीक है, ये सब चीज़ें इस्तकामत के और ईमान के खिलाफ नहीं है जब तक आदमी अल्लाह का फरमाबरदार रहे, ठीक है जी। ये तीसरी बात थी। चौथी बात यह है कि अल्लाह सुबहान व तआला ने एक औरत के इस उसवा को ऐसी कबूलियत से नवाजा, अभी देखें अल्लाह ने एक औरत की कितनी इज्जत की और औरत के किस रूप की सबसे बड़ी इज्जत फरमाई, सबसे बड़े उसको अहमियत और बरकत अता फरमाई, जो उसका रूप क्या है, बहसियत एक माँ के, ठीक है, उस माँ को अल्लाह सुबहान तआला ने रहती दुनिया तक ये इज्जत और मर्तबा अता फरमाया कि जब उस माँ ने अल्लाह की फरमाबरदारी इख्तियार की कि करोड़ों अरबों हाजी उम्र वाले जो आएंगे उनमें से एक एक के अजर में से हिस्सा सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम को मिलेगा, और इससे पता चलता है कि अल्लाह सुबहान व तआला के जो अता के पैमाने हैं वो हमारे ख्वाब व ख्याल से भी बहुत आगे हैं, वो बहुत बड़े हैं, जब अल्लाह अता फरमाता है तो वो अपने स्केल पर अता फरमाता है, इंसान बेचारा जो है सोच ही नहीं सकता, है ना, सैयदा हाजर सोच सकते थे, आज 4000 साल गुजर गए हैं, ठीक है, और आज तक उनको अजर मिले जा रहा है, उनकी इज्जत एहतराम में कोई कमी नहीं है, और जन्नत में तो पता नहीं उनके लिए क्या दर्जात हैं जो कि कोई सोच ही नहीं सकता, ठीक है। तो लिहाजा ये चौथा सबक है। पांचवा सबक बड़ा है मैं जी, और ये भी इस किस्से में भी है और अगले किस्से में भी है, यही सबक है, असल सबक तो यही है, चाहे जो मर्जी किस्सा सुन लें, वो ये कि
अपनी औलाद को और अपने घर वालों को और जो भी हमारी अजीज तरीन मता है, इंसान की सबसे अजीज मता उसके घर वाले और उसकी औलाद ही होते हैं। ठीक है, औलाद को यह बात पता चलती है जब वो खुद माँ बाप बन जाते हैं, फिर उनको पता चलता है। ठीक है, उससे पहले शायद उनको यकीन ना आए या आए, वल्लाह आलम। तो औलाद और घर वालों को अल्लाह की राह में लगाना, अल्लाह के हुक्म पे लगाना, ये सबसे बड़ा बड़ी बात है, बहुत अहम बात है। ठीक है, अल्लाह के लिए, अल्लाह का जब हुक्म आ जाए भी इसको कुर्बान कर दो, तो फिर ना घर वाले देखो ना औलाद देखो। ठीक है, हमारा सबसे, मैंने पहले भी एक दिन ये सवाल किया था, हमारा सबसे करीबी रिश्ता माँ से भी ज़्यादा और बाप से भी ज़्यादा और हर एक रिश्तेदार से ज़्यादा असल रिश्ता हमारा किसके साथ होना चाहिए? हमारे दिल का और असली हकीकी अल्लाह के साथ। ठीक है, अल्लाह के साथ, अल्लाह के रसूल के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी अल्लाह के साथ होने की वजह से ही है ना। उनके साथ जो रसूल के साथ हमारा रिश्ता है, वो इसीलिए कि वो अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही बात है ना कि नहीं? इसीलिए है ना, वजह तो यही है। तो असली करीब तरीन हमारा रिश्ता किसके साथ होना चाहिए? अल्लाह के साथ। अल्लाह के आगे ना माँ देखें, ना बाप देखें, ना औलाद देखें, ना कोई और मामला देखें। जब अल्लाह का हुक्म आ गया ये करो, फिर उस पर वही करें, चाहे औलाद की मौत का खतरा हो। समझ आ रही कि नहीं? ये अहम बात है। तो ये ठीक है, मैं देखता हूँ कि जो लोग अपनी औलाद को अभी लगा देते हैं अल्लाह की राह में, उनको लोग बड़ा परेशान करते हैं। ठीक है, वो भाई कुछ दीन दीन के लिए कुछ लगा दिया, कमाएगा कहाँ से, खाएगा कहाँ से, ये हम अगली दफ़ा डिस्कस करेंगे। या अगर किसी का बच्चा अल्लाह की राह में जिहाद में चला जाता है, या कोई किसी को शहादत मिल जाती है, तो लोग तरह तरह के मुलामते करते हैं, मार दिया, मर गया, हलाक हो गया। तो हमारे सामने दिन रात नौजवान फौत होते हैं। इस कोरोना में कितने नौजवान फौत हुए हमारे सामने? कोई 40 साल का, कोई 27 साल का, कोई 34 साल का, कोई 20-22 साल का, कई फौत हुए। ठीक है, गाड़ी के हादसों में रोज़ फौत होते हैं। ठीक है, हमारी एक कोलीग हैं, उनका 26 साल का बेटा अमेरिका पढ़ने गया हुआ था, वहाँ फौत हो गया वो। ठीक है, अब वो तो अमेरिका में गया हुआ था, वो क्यों फौत हो गया? फौत तो अल्लाह के रास्ते में होते हैं लोग, नहीं ऐसा नहीं है? तो ऐसा नहीं है भाई, हर शख्स अपने टाइम पे फौत होता है। ठीक है, जब उसकी ज़िंदगी लिखी होती है तो उसको कोई मार नहीं सकता, और जब उसकी मौत लिखी होगी तो कोई उसको बचा नहीं सकता। ठीक है, चाहे अमेरिका में हो, चाहे जापान में हो, चाहे अफगानिस्तान में हो, चाहे अफ्रीका में हो, यहाँ में हो। ठीक है, मौत और ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म से होती है और रिस्क अल्लाह के हाथ में है। तो ये अहम मामला है। एक ज़िमनन बात कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने साल हर साल दुआ की और उनको कबूलियत में बहुत इतने साल लगे, वो मायूस नहीं हुए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि भाई इंसान की दुआ जो है अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाता है, इल्ला ये कि इंसान जल्दी करे। तो जल्दी नहीं मचानी चाहिए दुआ में। और जल्दी ये है कि आदमी, जल्दी क्या है? जल्दी ये है कि आदमी कहे कि मैंने तो बहुत दुआ की लेकिन अल्लाह पाक मेरी दुआ कबूल नहीं करता। ये कभी भी, इस किस्म का नाशुक्री का कलमा कभी भी नहीं कहना चाहिए। ठीक है जी, अगला किस्सा शुरू कर, टाइम तो थोड़ा ही है लेकिन चले शुरू कर लेते हैं। अल्लाह पाक फरमाता है सूरह साफात में, पहले तो फरमाता है कि बशर ना हो बिगुलाम हलीम, हमने उसको एक बहुत हिलम वाला, बहुत बुर्दबार, मुतहम्मल मिजाज लड़का, उसका उसकी खुशखबरी दी। फिर आगे अब वो बच्चा पैदा हो गया, जब अल्लाह ने खुशखबरी दी तो पैदा हो गया जाहिर। अल्लाह फरमाते हैं फलम्मा बलगा माहु सईया, जब वो इस काबिल हो गया वो लड़का यानी सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम, कि उसके साथ दौड़ने लगे। ठीक है, उसके साथ दौड़ धूप कर सके। तो हकीकतन ये उम्र होती है तकरीबन 12-13 साल, ये इस स्टेज को इंग्लिश में कहते हैं टीनेज। अब वो तकरीबन 12-13 साल का हो गया। बाद उलमा ने इसके बरक्स भी कहा है कि जवान हो गया और अपने बाप का हाथ बटाने के काबिल हो गया, ये भी कहा है। लेकिन हकीकत यह है कि ये जवानी, नौजवानी की पहली स्टेज जो है टीनेज है तकरीबन। और टीन कहाँ से शुरू होती है? 13-12 तक तो नहीं होती। ठीक है, तो आप समझिए कि ये 12-13 साल का वो नौजवान हो गया। और तौरात की जो रिवायत भी है वल्लाह आलम, वो भी यही है कि वो तकरीबन, ये उस वक्त की बात है जब इस्माईल अलैहिस्सलाम तकरीबन 13-14 के आसपास उनकी उम्र थी। ठीक है, अब वो बाप के साथ, 13-14 साल का लड़का जो है वो अच्छा भला बाप का हाथ बटाने की उसके अंदर सलाहियत शुरू होती है उस। और बाज़ उलमा ने बड़ा अच्छा कहा है कि ये वो उम्र होती है कि अब हर वालिद को अपने बेटे में अपना आप नजर आना शुरू होता है। ठीक है, वालिद को लगता है भाई ये
ये मैं ही हूँ जो दोबारा बड़ा हो रहा हूँ, जवान हो रहा हूँ, ठीक है। तो बहरहाल वो बहुत अच्छा, उस वक्त अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा, और अच्छा लगता है, छोटा बच्चा ही बहुत अच्छा लगता है। जो जो बड़ा होता जाता है धीरे धीरे, लोग याद रखें जितना अरसा ज़्यादा आप साफ रहते हैं धीरे धीरे लोग बढ़ता जाता है इंसानों के दरम्यान, ऐसे ही है ना। तो बहरहाल ये इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र हो गई। अब इस उम्र पर जब पहुँच गए तो अब एक नया इम्तहान आ गया, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए और बेटे के लिए, दोनों के लिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए नया और बेटे के लिए तो शायद पहला, वल्लाह आलम, एक नया इम्तहान उनके सामने पेश आ गया, नई आजमाइश आ गई, ठीक है। इतनी दुआओं के बाद, इतनी आरजुओं के बाद बुढ़ापे में औलाद मिली, फिर उसको अकेला वीराने में छोड़ा है, वो भी ठीक हो गया। अब अगला ऑर्डर मिला, क्या मिला? अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अब वो कहते हैं कि वो वक्तन वक्तन शाम से मक्का मुकरमा आया करते थे, उस जगह उस वादी में आया करते थे। अभी मक्का मुकरमा तो शायद उसका नाम नहीं पड़ा था, लेकिन उस वादी में वो आते थे और अपने घर वालों की खबरगिरी करते थे, वक्तन वक्तन आके मिलते थे। तो उन्होंने ख्वाब देखा कि मैं इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबह कर रहा हूँ, और उन्होंने कहा अपने बेटे से कि इन्नी या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी, ऐ मेरे बेटे मैं देखता हूँ ख्वाब में, अन्नी अज़बहु का कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, फंजुर माज़ा तरा, तो तू बता कि तेरा क्या ख्याल है। लफ्ज़ी तर्जुमा तो होगा कि तू ये देख के तू क्या देखता है, या ये तू देख के तेरा क्या ख्याल है, तेरी क्या राय है। तो ये सूरह साफ़ात की आयत है, और उलमा ने लिखा है कि या बुनैया, सबसे पहले जो कहा है या बुनैया या इबनी भी कह सकते थे, ठीक है। तो या बुनैया इबनी की तस्गीर है, ठीक है, छोटा मुराद ये, ऐ मेरे छोटे से बेटे, छोटा ही था ना, 12-13 साल क्या उम्र है, छोटा ही है। और ये बहुत प्यार का जो है ना, एक वो है प्यार से बुलाने का, या बुनैया ऐ मेरे छोटे से बेटे। और बाप के लिए बेटा हमेशा छोटा और प्यारा ही रहता है, ठीक है, क्यों जी? जितना मर्जी 80 साल का भी हो जाए ना तो बेटा प्यारा ही रहता है ना। हमारी वो ये मशहूर किस्सा है जो हमारी बुजुर्ग खौतें, तो इस वक्त कोई नहीं बैठी, लेकिन हमने सुना है कि जो हमारे नाना मरहूम थे उनकी जो वालदा थी, तो हमारे नाना की उम्र तकरीबन 61 साल की थी जब उनकी वालदा फौत हुई, और वो उनकी वफात तक उनको काका नज़र मोहम्मद ही कहती थी, ठीक है, काका नज़र मोहम्मद, ठीक है, तो काका कहती थी उनके, वो काका ही लगता था उनको, ठीक है। अपना बेटा छोटा ही लगता है, छोटा और प्यारा ही लगता है। और वो कभी शाम को लेट आ जाते थे, लेट आते तो वो परेशान होकर कहते हैं पता करो काका नज़र मोहम्मद नहीं आया, वही वो 60 साल का बंदा है तो कहीं काम वाम पड़ गया होगा, मगर उनके लिए वो बेटा ही था। ये सच है, वो कहते हैं कि अमेरिका का प्रेसिडेंट था रूजवेल्ट, उसकी माँ थी, ठीक है, तो रूजवेल्ट ने कहा कि उसकी माँ जिंदा थी, वो अमेरिका का सदर बन गया तो माँ जिंदा थी उसकी, तो रूजवेल्ट ने एक दफ़ा कहा कि मैं ज़िंदगी में प्रेसिडेंट बनने के बाद भी मैं कभी घर से बाहर नहीं निकला तो मेरी माँ ने मुझे, सवाई इसके कि मेरी माँ ने मुझे ये ज़रूर कहा हमेशा जब भी मैं घर से बाहर निकला सदर अमेरिका बन के भी, कि टेड रूजवेल्ट उसका नाम था, तो टेडी ये चेक करो तुमने अच्छी तरह कपड़े गर्म पहने में, सर्दी ना लग जाए, ज़रा अच्छी तरह कपड़े ठीक पहन के जाना। ओ अम्मा जी मैं अमेरिका का सदर हूँ, मुझे कपड़े पहनने आते हैं? नहीं, ये बात नहीं, वो उसकी माँ है, उसके वालदैन है, वालदैन के लिए बच्चे ही हैं, ठीक है, बच्चे ही हैं, और उनकी एक दिली मोहब्बत होती है, वो ये करना ही करना है, ठीक है। अभी भी बच्चे, मेरे बच्चे कोई बाहर जाते हैं तो मैं ज़रूर भी ज़रूर दुआ पढ़ के पढ़ता हूँ, या अल्लाह जी जो उस्ताद कमल्ला जो खैर से जाएँ खैर से आए, वो ज़रूरी है, ठीक है। तो ये अगर भूल जाए तो मैं अपने आप को मलामत भी करता हूँ, फिर पढ़ता हूँ जब याद आए। तो ये बाप का एक अंदाज़ है बेटे के साथ, ऐ मेरे छोटे से प्यारे से बेटे या बुनैया, उनसे ज़्यादा कौन प्यारा होगा, बुढ़ापे की औलाद, अकलौता बेटा। खैर, इन्नी अरा, तो मुसलिम कहते हैं कि इन्नी अरा फरमाया है, इसका मतलब है कि गालिबन ख्वाब बार बार देखा था, एक दफ़ा नहीं आया, कई दफ़ा आया, एक से ज़्यादा दफ़ा आया। अगर एक दफ़ा देखा होता तो कहते इन्नी राई तू, मैंने एक दफ़ा देखा है, ठीक है। तो इन्नी अरा का मतलब है कि एक दफ़ा नहीं आया, 2-3 दफ़ा आया या ज़्यादा दफ़ा आया, वल्लाह, ठीक है। अच्छा, कि मैं तुझे ख्वाब में ज़िबा कर रहा हूँ, ये उन्होंने ख्वाब देखा। अब बेटे से जो राय पूछी है तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर बेटे ने नहीं माना तो मैं वल्ला करूँ, नाउज़ुबिल्ला, वो ना करने का बहाना नहीं ढूंढने वाले आदमी थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इससे बहुत बहुत बुलंद बालातर शख्सियत है।
ठीक है, बल्कि बेटे की राय पूछने से मकसद ये था कि उस बेटे, नंबर वन, उस बेटे को अपनी इताअत में शरीक कर ले, वो बेटा भी अल्लाह का मुती और फरमाबरदार हो जाए, नंबर फरमाबरदारों में शामिल हो जाए, नंबर वन। नंबर टू ये कि उन्हें, वो भी तो पिछले 12-13 साल से उस लड़के को देख रहे थे, उन्हें अंदाज़ा था कि ये क्या जवाब देगा, उनको अंदाज़ा था कि ये लड़का सादतमंद है, बाप का हुक्म मानने वाला है, नाफरमान नहीं है, फरमाबरदार है, अच्छा लड़का है, तो ये क्या जवाब देगा, क्या रिस्पॉन्स होगा, उनको बखूबी अंदाज़ा था, वो अल्लाह के पैगंबर थे और बड़े जहांदीदा थे। तो उन्होंने इसलिए ये दो वजूहात से उन्होंने सवाल दिया कि ऐ मेरे छोटे से, मेरे प्यारे से बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, बस तेरा क्या ख्याल है? तो लड़का जो था, लड़का भी अपने बाप का बेटा था अलैहिस्सलाम, सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम, तो बड़े अक्लमंद और बड़े मुतहम्मल मिजाज थे। वो आगे बढ़े और उन्होंने अर्ज़ किया, या अबत फ़अल मा तुमर, ऐ मेरे अब्बा जान, ऐ मेरे प्यारे अब्बा जान, इफ़अल मा तुमर, जो आपको हुक्म मिल रहा है ना आप कर गुजरे, ठीक है। सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस्साबिरीन, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। मैंने अर्ज़ किया था ना, हिल्म में सब्र शामिल है, हिल्म जो है वो सब्र उसका एक हिस्सा है। तो उन्होंने कहा कि आप मुझे इंशाअल्लाह साबिरीन में पाएंगे। अब देखें, पहली बात ये है कि ये कमाल की इताअत है। बाप ने कहा, ये नहीं कहा अब्बा जी पता नहीं तुम्हें की ख्वाब आ गया तो मेरी जान के पीछे को पड़ गए हो, ऐसे वो कह रहे थे। आजकल के कोई औलाद होती तो शायद ही कहते, ठीक है मेरा क्या कसूर है, ठीक है। पहली बात तो इताअत उनकी कमाल की है, और उनको ये अंदाज़ा हो गया कि भाई ये अल्लाह का हुक्म है, और हम नबी का ख्वाब, इसीलिए उलमा ने लिखा है कि नबी का ख्वाब जो है वो वही होता है, तो वो समझ गए कि वही है और अल्लाह का हुक्म है। फिर सबर भी कमाल का है कि अभी अब अपनी मौत पर 12-13 साल का बच्चा है, उसको कहा जा रहा है तुझे कतल किया जाएगा, कतल ही है ना, ना तो लजिबा किया जाएगा या जिस तरह से भी मारा जाएगा, तो उस पर भी राजी है। और अल्लाह ताला के साथ उनका हुस्न अदब और तवाज़ो कमाल की है, ठीक है, कमाल का हुस्न अदब है। कि ये नहीं कहा कि आजी आओ जी कोई गल नहीं मैं कर लूँगा, ये भी नहीं कहा, दावा नहीं किया, दावा कोई नहीं किया, इंशाअल्लाह कह के अगर अल्लाह ने चाहा, अल्लाह की तौफीक हुई तो मैं सब्र करूँगा, ठीक है। ये बहुत तवाज़ो इख्तियार किया उन्होंने, और हमें इसमें से ये सीखना चाहिए कि कभी दावे ना करें, तवाज़ो इख्तियार करें, अल्लाह के आगे झुक के रहें, ठीक है। उलमा कहते हैं इस मकाम पर कि इसलिए हमें सिखाया गया कि कहो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह तू हमें सीधे रास्ते पर हाथ पकड़ के ले जा। हिदायत देने के ये मफहूम शामिल है कि सीधे रास्ते पर पकड़ के ले जा, सिर्फ ये दिखा ना दे कि वो उधर से चले जाओ, बल्कि पकड़ के साथ ले जाए, हमारे जो है ना मदद फरमा, ताकि हम सीधे रास्ते पर चल पड़े। हम अल्लाह की मदद के बगैर सीधे रास्ते पर नहीं चल सकते, ये बात हमें पता होनी चाहिए। अगर हमसे कभी कोई नेकी सरजद हो जाए, अगर कभी कोई नेक काम सरजद हो जाए तो गुरूर और तकब्बुर में ना आ जाए, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करें और अल्लाह के आगे झुक जाए, और अल्लाह के एहसान मंद हो कि उसने हमसे भी कोई नेकी का काम ले लिया, अल्लाह ने हम पर एहसान फरमाया, ठीक है। अगर नेकी कर लें तो अल्लाह का शुक्र करें और अल्लाह के आगे झुक जाए, ये अच्छा रवैया है। और बुरा रवैया यह है कि इंसान से कोई नेकी का काम हो जाए और समझे लो जी मैं तो बड़ा नेक हूँ, अपने आप को नेक समझ लग जाए, अपने आप को कोई मैं तो बड़ा सालहीन में से नाउज़ुबिल्लाह, खुद ही अपना जज बन जाए। बहुत लोग बनते हैं जी, ये बात ठीक है, आप लोग मुस्कराएंगे, लेकिन बहुत लोग हैं जो खुद को समझते हैं कि हम बड़े नेक हैं, ठीक है। ये फैसला किसने करना है कि हम बड़े नेक हैं या नाउज़ुबिल्लाह नहीं है, ये फैसला किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। और ये मरने के बाद अल्लाह ने, जब ये अल्लाह के जिम्मे है, अपने जज खुद ना बने, ठीक है, खुद आप अल्लाह के आगे आजिज़ी के साथ, तवाज़ो के साथ झुक कर रहे, ठीक है। एक आखिरी बात देखें, कैसी वालिद की फरमाबरदारी है, वालदैन का कैसा अल्लाह ने हक रखा है। हमारे दीन में और कुफार के दीन में ज़मीन आसमान का फर्क है। अगर आप वेस्ट में जा कर रहें, बस इस पर हम बात ख़त्म करेंगे, अगर अब अगली दफ़ा इस किस्से को आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, कि अगर आप मगरब में जा कर रहें तो मगरब में कुत्तों के भी हकूक़ हैं, बिल्लियों के भी हकूक़ हैं, कुत्तों और बिल्लियों के और जानवरों के हकूक़ हैं, परिंदों के भी हकूक़ हैं, ठीक है। और नाउज़ुबिल्लाह
जो बेहयाई के बदतरीन बुरे काम करते हैं वो कई तरह के हैं, उनमें से हर एक के हकूक हैं, और आप किसी तरह कभी उनको कह दें कि ये काम अच्छा नहीं है तो वो आपको जेल में डाल देंगे या आपको नौकरी से निकाल देंगे। किसी बेहयाई को काम के काम को बुरा कहते हैं तो आपको नाज़ुबिल्लाह जो वहाँ नौकरी करता होगा उसको वहाँ से निकाल देंगे नौकरी से। यहूद जैसी लानत ज़दा कौम को अगर आप कुछ हल्की सी तनकीद भी कर दें तो जेल में जाना पड़ेगा, एंटी सेमाइट करा देंगे। ठीक है, जिस एक ये बड़ी अच्छी बात किसी ने कही है कि वो एक वाहिद ग्रुप ऑफ ग्रुप या वो वाहिद जात जिसके मगरब में कोई हकूक नहीं है वो वालदैन है। 8-10 साल का बच्चा हो, वालदैन उसको अगर डांट दे जोर से या थप्पड़ लगा दे एक, ठीक है, जिसकी इजाज़त अल्लाह और उसके रसूल ने अता फरमाई है, अल्लाह रसूल को तो मानते नहीं बेवकूफ़ लोग, तो वहाँ पे वो पुलिस को फ़ोन कर देगा और पुलिस आके माँ बाप को पकड़ के ले जाएगी या उस उनसे उनके बच्चा छीन लेगी और किसी और को दे देगी या किसी केयर होम में पालेगी। और जो ही वो 18 साल के होते हैं अब उनके माँ बाप के साथ उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं रहती है, माँ बाप उनके लिए पैसे जमा करते हैं, उनको यूनिवर्सिटी में तालीम दिलवाते हैं, लेकिन उनके जिम्मे माँ बाप की कोई खिदमत नहीं है। ये कुफार का मुआशरा है। और माँ बाप बूढ़े हो गए या माजूर हो गए वो उनको ओल्ड होम्स में फेंकाते हैं, ठीक है, इल्ला माशाल्लाह। तो ये ऐसा अहमकाना उनका मुआशरा है, कई चीज लिहाज से बदतरीन मुआशरा है। तो और ये रवैया जहन्नुम का रास्ता है। और हमारा दीन इससे बिल्कुल उलट है। हमारे दीन में बिरुल वालिदैन तौहीद के बाद उसका मकाम है, इतनी अहम तरीन चीज़ है। तो ये जो है बहुत बड़ा फ़र्क है। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम थे वो, बहरहाल वो तो बाप की इताअत में मेराज पे थे और ज़ाहिर अल्लाह के पैगंबर थे वो, बहरहाल उन्होंने कहा कि ठीक है जी मैं इस काम के लिए तैयार हूँ। और ये मुझे उनका भी ये अंदाज़ा था कि ये आपको हुक्म मिला है, इफ़ाल मातो उमर, जो आपको ऑर्डर मिल रहा है, जो आपको हुक्म मिल रहा है, इंशाल्लाह मैं उसके लिए तैयार हूँ। उन्होंने अपने हलीम होने का सबूत दे दिया, वो था ना गुलाम उल हलीम, उस अल्लाह के बंदे ने इस छोटी सी उम्र में भी अपने आप खुद के हलीम होने का हुक्म का जो सबूत है वो दे दिया। इससे आगे इंशाल्लाह अगली दफ़ा पढ़ेंगे, अब टाइम में हमारा एक घंटा तकरीबन होने वाला है, इंशाल्लाह इससे आगे इस वाक़े को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह करीम हमें अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम के उस्वा मुबारक को सीखने समझने आगे पहुंचाने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हाँ एक बात रह गई, चलें एक दो मिनट है हमारे पास, हमने ये बात पहले की थी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर नई आजमाइश आ गई, इतनी आजमाइशें भुगती ना, कौम से लड़ाई झगड़ा हुआ, बादशाह के दरबार में अलग खूब बहस मुबादसा हुआ, फिर कैद हुए, फिर आग में फेंके गए, कैरियर सारा छूट गया उनका, मारो दौलत ऐसे बेचारे वो सब गया हाथ से, हिजरत करनी पड़ी, वतन छोड़ना पड़ा, फिर औलाद हुई तो औलाद को प्रावध हुई नहीं, पता नहीं कितने साल हुई नहीं, 85-86 साल में मिली तो फिर उसको एक वादी में छोड़ा है, अब नया आजमाइश आ गई। तो इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन रेत में एक चकोर एक रेक्टेंगल बनाया, चार हिस्सों वाला जो होता है एक फिगर बनाई, तो डायग्राम उसमें वो कई लाइनें उन्होंने लगाई जो पैरेलल थी, आपस में मतवाजी थी, और एक लाइन लगाई जो दरमियान में से जा रही थी और आगे निकली जा रही थी। ठीक है, अभी आप समझ लें एक रेक्टेंगल है और उसके अंदर कई मतवाजी लाइन है और एक लाइन उनको क्रॉस करती हुई जा रही है लंबाई की सिमत में, और वो आगे बाहर निकल गई है, उस रेक्टेंगल से बाहर निकल गई है, उस मुस्ततील, उसको रेक्टेंगल को मेरा ख्याल उर्दू में मुस्ततील कहते हैं गालिबन। अच्छा, तो साहबा ने पूछा तो आपने फरमाया कि ये ऐसे ये इंसान की पैदाइश है, और जब वो पैदा होता है तो उसके एक के बाद एक आजमाइश उस पर आती है या एक मुसीबत आती है, एक परेशानी आती है, उससे फारिग होता है दूसरी आ जाती है, दूसरी से तीसरी से चौथी से पांचवी, जितनी भी लाइनें लगाई वो आती जाती हैं, यानी मुराद ये एक के बाद दूसरी आजमाइशें और इब्तलाएँ इंसान पर, क्योंकि इंसान को ज़िंदगी में भेजा ही, इस दुनिया में भेजा ही लियबलुवकुम के लिए गया है कि उसको आजमाया जाए, तो एक के बाद दूसरी आजमाइश उस पर आती जाती है, हत्ता कि ये आखिरी लाइन जो है ये उसकी वफात है, वो रेक्टेंगल का जो दूसरा किनारा है वो जो उसका एक दूसरी आखिरी दीवार है वो उसकी मौत है, और ये जो लाइन सीधी दरमियान से गुजर के उसकी मौत से भी आगे गई हुई है, ये इंसान की उम्मीदें हैं कि मैं दुनिया में ये कमाऊँगा और ये करूँगा और ये बनाऊँगा और ये करूँगा, वो दुनिया की उम्मीदों में
लगा रहता है, उसको ये नहीं पता कि मेरी उम्मीदों से पहले पहले मौत आ जाएगी, मुझे उम्मीदें अभी पूरी नहीं हुई होंगी। तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे भी और वो अल्लाह के पैगंबर थे, लेकिन ये तो हर इंसान के लिए ऐसे होना है कि अभी आजमाइशें आनी है और देखा यह जा रहा है कि उसमें हम अल्लाह के फरमाबरदार रहते हैं या नाफरमान होते हैं। असल ज़िंदगी की जो है समरी खुलासा यही है। अल्लाह पाक हमें अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर उनको समझने सीखने की और आगे पहुँचाने की तौफीक दे और उन पर अमल करने की तौफीक दे और क़यामत के रोज़ और आखिरत की ज़िंदगी में हमेशा हमेशा उनका साथ नसीब फरमाए। आमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।